को मैंने आपको बताया हजारों इतिहासकार रहने के बाद ही एक इतिहासकार इसके सामने ऐसे प्रश्नों को क्यों उपस्थित कर रहा है इतने स्पष्टता से बताने के बाद दूसरी बात यह विषय 2022 से जब सामने आया तब से कोई पुरावी दिए नहीं गए जब हम एमओ करने गए तब बदनाम करने का काम किया और जब आप सही में वो आ रहे पहले तो उन्होंने किया कि एम हुआ यू हुआ नहीं है ये कुछ देने वाले नहीं है अब सही में आने के बाद सातारा में इसका कार्यक्रम हो रहा है तब ऐसे प्रश्नों को उपस्थित करना झूठे भ्रामक मिथ्या बातें कहना और अभी जब विधानसभा में इतने स्पष्टता से बताने के बाद वहां पे कोई प्रश्न उपस्थित नहीं करना बाहर आकर आप ऐसे सवाल उठाते हो तो आपकी नीयत क्या है ये महाराष्ट्र निश्चित रूप से जानेगा देखो भाई साहब ये तो कानून है सरकार का क्या संबंध है अगर कोई अधिकारी मिसबिहेव करता है तो हमारे राज्य का कानून है उसके एक्शन होती है ये कोई प्रश्न है क्या भाई साहब ये तो करना ही होगा अगर कोई बचाने की कोशिश करता है तो ध्यान में गा के दिए देने के बाद ऐसे अधिकारियों पर कार्रवाई होगी नाही काहीतरी तुम्ही पुन्हा गैरसमज करून घेऊ नका मला वाटतं की तुम्ही स्पष्टपणे ऐका मी असं सांगितलं की फक्त या वाघ संदर्भात स्पष्ट उल्लेख आहे बाकी जी वाघ हे इतिहासकार सांगताय इथं आहे तिथं आहे तिथं कुठेही उल्लेख नाही मला वाटतं की आपल्या माध्यमातून कमीत कमी तुम्ही तरी एखाद्या विधानसभा सदस्या गैरसमज करण्याचा प्रयत्न करू नका तुमच्या मनामध्ये शिवबा असेल तर असा गैरसमज कोणीही शिवभक्त करणार नाही शिवरायांच्या वाघरखांसंदर्भात विरोधकांकडून जे काही दावे केले जात आहेत ते दावे खोटे असल्याचं सुधीर मुनगंटीवारांनी म्हटलेलं आहे कोणत्याही विषयावर वाद घालण्या घालणं योग्य नाही असं देखील मुनगंटीवारांनी म्हटलंय